अस्पताल के आईसीयू में हर आवाज का एक कारण होता है, लेकिन अगर कोई आवाज बिना कारण के आए, तो वह सिर्फ अलार्म नहीं होती, वह एक डर बन जाती है। यह घटना एक सरकारी मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल की है, जहां हर दिन हजारों मरीज इलाज के लिए आते हैं। इस अस्पताल का आईसीयू विभाग सबसे ज्यादा सुरक्षित और नियंत्रित क्षेत्र माना जाता था। यहाँ हर सेकंड की गतिविधि रिकॉर्ड होती है, हर मशीन की बीप का मतलब होता है, हर अलार्म का डेटा लॉग में दर्ज किया जाता है। आईसीयू का एक सख्त नियम होता है, अगर अलार्म बजा है तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह जरूर होगी। तारीख, गोपनीय समय, रात 1 बजे से सुबह 6 बजे तक उस रात ड्यूटी पर थे। एक वरिष्ठ नर्स, एक जूनियर नर्स, एक ऑन कॉल डॉक्टर। रात का मोड सक्रिय हो चुका था। कॉरिडोर सुनसान थे, लाइट्स धीमी थीं, सिर्फ मशीनों की हल्की सी आवाजें गूंज रही थीं। उस रात आईसीयू में सिर्फ एक ही मरीज भर्ती था। उम्र लगभग 55 वर्ष, स्थिति सर्जरी के बाद, रिकवरी हालत स्थिर, डॉक्टर के निर्देश स्पष्ट थे। मरीज की हालत सामान्य है, किसी आपात स्थिति की संभावना नहीं है। इसी कारण कुछ उन्नत मशीनें बंद कर दी गई थीं, बैकअप अलार्म निष्क्रिय थे, बिजली के प्लग जानबूझकर निकाल दिए गए थे। यह सब अस्पताल के प्रोटोकॉल के अनुसार था। अचानक आईसीयू में तेज तीखी आपातकालीन अलार्म की आवाज गूंज उठी। यह वही अलार्म था जो हार्ट अटैक, ऑक्सीजन फेल्योर या जीवन घातक स्थिति में बचता है। नर्स बिना समय गंवाए आईसीयू की ओर दौड़ी। आईसीयू के अंदर मरीज शांत था, दिल की धड़कन सामान्य थी, ऑक्सीजन स्तर स्थिर था, ब्लड प्रेशर नियंत्रण में था। और फिर वह चीज जिस मशीन से अलार्म बज रहा था वह बंद थी। बिजली का प्लग बाहर था, बैटरी डिस्कनेक्ट थी, स्क्रीन पूरी तरह काली थी, फिर भी अलार्म की आवाज गूंज रही थी। नर्स ने हाथ से अलार्म म्यूट किया, आवाज रुक गई। डॉक्टर को तुरंत बुलाया गया। डॉक्टर ने जांच की और कहा, कभी कभी सिस्टम में स्थैतिक चार्ज या तकनीकी गड़बड़ी हो सकती है। रिकॉर्ड में लिखा गया, संभावित तकनीकी त्रुटि, निगरानी जारी रखें। स्थिति सामान्य मानी गई। सिर्फ 11 मिनट बाद अलार्म दोबारा बज उठा। इस बार आवाज और तेज थी, समय ज्यादा चला, पिच अलग थी। डॉक्टर स्वयं हैरान रह गए। उन्होंने पूरा पावर बोर्ड चेक किया, सभी वायरिंग देखी, पास की मशीनें भी डिस्कनेक्ट की, फिर भी अलार्म। डॉक्टर ने धीमे स्वर में कहा, चिकित्सकीय रूप से यह संभव नहीं है। लॉगबुक में लिखा गया, 2:28 सुबह बिना किसी पहचाने गए पावर स्रोत के अलार्म सक्रिय हुआ, मशीन बंद पाई गई। यह लाइन बाद में अस्पताल प्रशासन के लिए परेशानी बन गई। सुबह 5 बजे सुरक्षा टीम ने सीसीटीवी फुटेज देखी, जांचे गए क्षेत्र, आईसीयू कॉरिडोर, आईसीयू प्रवेश द्वार, इलेक्ट्रिकल रूम, पावर बैकअप यूनिट। नतीजा, कोई स्टाफ मूवमेंट नहीं, कोई मेंटेनेंस नहीं, कोई बिजली की समस्या नहीं, सब कुछ सामान्य। सिर्फ अलार्म का समय स्टैंप रिकॉर्ड से मेल खा रहा था। अस्पताल में एक अलिखित नियम होता है, अस्पष्ट घटनाओं पर ज्यादा चर्चा नहीं की जाती। फिर भी नर्सों के बीच फुसफुसाहट शुरू हो गई। कुछ जूनियर स्टाफ ने नाइट ड्यूटी से बचना शुरू किया। आईसीयू में अतिरिक्त स्टाफ तैनात कर दिया गया। एक नर्स ने निजी तौर पर कहा, मशीन बंद थी, लेकिन आवाज जिंदा लग रही थी। अस्पताल बोर्ड की आंतरिक बैठक हुई। संभावनाएं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस सॉफ्टवेयर, गड़बड़ी, मानवीय गलती, बाहरी हस्तक्षेप। अंतिम रिपोर्ट, कारण निर्धारित नहीं किया जा सका, केस आधिकारिक रूप से बंद। अस्पताल के रिकॉर्ड सार्वजनिक नहीं होते, लेकिन स्टाफ के अनुसार बाद में भी आईसीयू में अलार्म बजे, कभी हल्के कभी तेज, लेकिन ज्यादातर दर्ज नहीं किए गए। हर बार एक ही जवाब, इसे नजरअंदाज करो। डॉक्टर मानते हैं आईसीयू सिर्फ मशीनों की जगह नहीं है,
यह जीवन और मृत्यु के बीच की सीमा है, जहां डर का स्तर अलग होता है, खामोशी भारी लगती है और हर आवाज गहरी छाप छोड़ती है। आज भी उस अस्पताल के कुछ कर्मचारी कहते हैं, मशीनें बंद हो सकती हैं, लेकिन कुछ संकेत सिर्फ तारों से नहीं आते। और सबसे परेशान करने वाली बात, उस आईसीयू के अलार्म सिस्टम में आज तक कोई तकनीकी खराबी नहीं मिली। जब विज्ञान के पास जवाब न हो, तो सवाल जिंदा रहते हैं।